अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपके साथ मोहम्मद रहील, अल्लाह तवक्कल जनरेटर एंड हार्डवेयर स्टोर, हमदीन बाज़ार, चेहलम सिटी से। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर बाज़ार और सिटी का नाम कंप्लीट डिटेल से मेंशन है। उम्मीद है जिस तरह के हम आपको शेयर करते हैं अपना कॉन्टैक्ट एड्रेस वगैरह, उम्मीद है कोई भी नहीं करता होगा। और 100% ओरिजिनल VIP। और जो दोस्त हमारे चैनल पर नए हैं, काइंडली चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ज़रूर करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो अब तक आसानी से पहुंच जाए। जी तो दोस्त एक पूछ रहे थे कि प्रेस कोड की ड्रिल मशीन, तो ये भाई आपके लिए 550 वाट इम्पैक्ट ड्रिल मशीन मॉडल कंप्लीट डिटेल आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। स्कैनर के साथ 100% ओरिजिनल है। तो ये इंशाल्लाह ताला आपका पार्सल कल रवाना हो जाएगा। ठीक है जी, चेक कर लें आप पीस भी। तो ये बॉक्स लॉक है, अभी खोल के इंशाल्लाह आपको ये चेक करवाते हैं। आप चेक कर लें माशाल्लाह। सबसे पहले जी इसका हैंडल आ जाता है, माशाल्लाह बड़ी VIP क्वालिटी में है। और फिर जी इसकी ये ड्रिल मशीन है, माशाल्लाह बहुत माशाल्लाह VIP क्वालिटी में। हैमर का भी ऑप्शन है इसमें और ड्रिलिंग का भी है। ठीक है जी, ये साइड आप अपनी मर्ज़ी से एडजस्टमेंट कर सकते हैं। और ये है जी इसका ऑन ऑफ स्विच, स्पीड का बटन भी इसमें मौजूद है, राइट लेफ़्ट का ऑप्शन भी है इसमें। ठीक है, और फिक्स का भी है। और इसका हैंडल रबड़ ग्रिप है। अच्छा, जो मार्केट में मैंने ऑब्ज़र्व की है कि बहुत सारे दोस्त ना आजकल सस्ता ढूंढते हैं, उनको क्वालिटी से कोई गर्ज नहीं है, सिर्फ उनको पैसों से गर्ज होता है, वो क्वालिटी नहीं देखते आजकल। ठीक है, और ये जी 100% ओरिजिनल प्रेस कोड कंपनी की ड्रिल मशीन है। ठीक है, ये आप चेक करें, इसके साथ चाबी की क्वालिटी भी। आजकल ऐसे है कि माशाल्लाह दोस्त कहते हैं कि बस सस्ता चाहिए, फ़लाँ ये रेट दे रहे, फ़लाँ ये रेट दे रहे, उनको क्वालिटी से कोई गर्ज नहीं है। इसकी क्वालिटी चेक करें, इसकी केबल सॉकेट ये चेक करें, इसके अंदर ये कार्बन, ये कंपनी की ओरिजिनल बुक है। ठीक है, प्रेस कोड कंपनी की ओरिजिनल ये है भाई। इसको ड्रिल कहा जाता है। जो आजकल लोग ख़रीदते हैं ना, वो ड्रिल नहीं ख़रीदते, क्वालिटी देखें और फिर प्राइस कंपेयर करें, इसका वेट देखें, क्वालिटी चेक करें। ये इसको कहते हैं ड्रिल मशीन। ठीक है, तो अल्लाह तवक्कल जनरेटर एंड हार्डवेयर स्टोर, रामदीन बाज़ार, चेहलम में आपको दावत देता हूँ, आप आएँ एक में, इंशाल्लाह ताला आपको क्वालिटी पता चलेगी। ठीक है, बहुत सारे दोस्त माशाल्लाह कहते हैं जी कि भाई क्वालिटी चाहिए। ठीक है, तो ये भाई ये क्वालिटी, ये इसको कहते हैं ड्रिल मशीन। एक बार आएँ, ज़रूर आएँ, मैं कहता हूँ। ठीक है, आप किसी भी सिटी से हैं, और ये भी कमेंट में बताएं कि आप किस सिटी से हमारी ये वीडियो देखने हैं। ठीक है, तो ये थी आज की हमारी ड्रिल मशीन। ये 13 mm की है, ओरिजिनल पूरा 13 mm, ये 10 नहीं है। और भी किसी दोस्त को ड्रिल मशीन या इसके रिलेटेड कोई भी टूल चाहिए हो तो हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पर रब्ता करें। इंशाल्लाह ताला आपको जो चीज़ हम शेयर करते हैं, जो दिखाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह वही आपको डिलीवर होती है। ठीक है, तो ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा और हमें अपनी दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।